ये है वर्लपूल का रेफ्रिजरेटर, इसका कंप्रेसर चेंज करना है। इसका कंप्रेसर खराब था तो कंप्रेसर आ चुका है इसका वर्लपूल का, और हम इसको फिट करने वाले हैं इस रेफ्रिजरेटर में। 600 गैस इन्वर्टर कंप्रेसर। ये है पेटी पैक। ये कंप्रेसर हम इसमें लगाने वाले हैं। ये कंप्रेसर खराब है, इसमें आवाज़ आ रहा है, तो इसके बदले हमको ये लगाना है। तो किस तरह से इसको खोलना है, गैस चेंज करना है, जो आपको बताएंगे। पहले इस ट्रे में हमको पानी भरना है, ताकि जब हम ब्रेजिंग करेंगे तभी ब्रेजिंग का जो टुकड़ा है इसमें गिर के ट्रे को होल ना कर, इसके लिए हम पानी भरेंगे। पहले हम ट्रे में पानी डालेंगे इस तरह से, ताकि ट्रे जल ना जाए ब्रेजिंग करने के टाइम, और लीकेज ना हो जाए, पानी पूरा बाहर ना चला जाए। पानी को भरना है ट्रे में। उसके बाद एक कपड़ा गीला करना है। कपड़ा गीला करने के बाद इसको यहाँ पर इस तरह से डालना है, ताकि ट्रे जल ना जाए। इस तरह से कपड़े लगानी चाहिए। अभी हम ये ट्रे जलेगा नहीं हमारा। बराबर गर्म होने देना है, पहले खींचेगा टूट जाएगा। सावधानी से काम करना है, हाथ पाँव बचा के।
इस तरह से कंप्रेसर ये कंप्रेसर लगाएंगे हम। ये कंप्रेसर लगाना है नया। ये नया कंप्रेसर है, इसके लिए हम प्रेसिंग नहीं, CDC से प्रेसिंग नहीं करेंगे। इस तरह से वेल्डिंग करना है, चेक करना है। हम इसको CDC से फ्लशिंग नहीं करेंगे क्योंकि ये नया फ्रिज है। तो जब 2 साल होता है या 3 साल होता है तो हम CDC से हम फ्लशिंग करते हैं। इसको हम फ्लशिंग नहीं करेंगे, हम ऐसे एयर ड्राई फ्लशिंग करेंगे चालू करके। इसको हम एयर फ्लशिंग करेंगे। इसको इस तरह से ही फ्लशिंग करना है, CDC नहीं डालना है, ड्रायर नहीं चेंज करेंगे हम इसका। अभी इसको हम वेल्डिंग करेंगे।
इस तरह से इसको देख सकते हैं। इस तरह से प्लास्टिक में तो जल जाता है, इसके लिए कपड़े डालना ज़रूरी है। वेल्डिंग कर दिए, अभी यहाँ पर भी हम वेल्डिंग करने वाले हैं। इन्वर्टर कंप्रेसर से ज़्यादा फ्लैशिंग नहीं करना चाहिए, नहीं तो कंप्रेसर बंद हो जाता है। हमें 2 बार चेक किया, दोनों बार बंद हो चुका है, तो इसके लिए बहुत सावधानी के साथ फ्लैशिंग करना है। ये नया फ्रिज, इसके लिए हमने इसको ज़्यादा फ्लैशिंग नहीं किया कंप्रेसर का प्रॉब्लम था, हमने खाली कंप्रेसर चेंज किया है। ड्रायर भी हमने चेंज नहीं किया। अगर कूलिंग का इश्यू होता है तो फ्लैशिंग करना पड़ता है, नहीं तो ज़रूरत नहीं है। अभी हम चार्जिंग लाइन को वेल्डिंग करने वाले हैं। वेल्डिंग करने के बाद चेक करना बहुत ज़रूरी है, लीकेज है या नहीं, वेल्डिंग बराबर हुआ है नहीं तो गैस लीकेज हो जाएगा। इसको हम 15 मिनट वैक्यूम करेंगे दूसरे कंप्रेसर से। इसको हम गेज नहीं लगाएंगे, विदाउट गेज के ही हम गैस डालने वाले इसमें। 15 मिनट पहले हमको वैक्यूम करना है। हमने इसको चालू किया कंप्रेसर को, कम से कम हम 15 मिनट इसको हम वैक्यूम करेंगे। इसके बाद हम इसमें गैस डालने वाले हैं 600। अभी हम गैस चार्ज करने वाले 15 मिनट हमने वैक्यूम कर दिया। अभी हम 600 गैस डालने वाले हैं इसमें हम गेज नहीं लगाएंगे। इसमें एक वजन काटा आता है जो हमारे पास नहीं है, अंदाजे से हम गैस डालने वाले हैं। तो ज़्यादा भी गैस नहीं डालना है, कंप्रेसर ट्रिप हो जाएगा। इसको भी हम चालू करने वाले हैं। गैस कम डालना है और थोड़ा रुक रुक के डालना है। अगर आपके पास वजन काटा तो बहुत बड़ी बात है, और वजन काटा नहीं है तो आपको गैस थोड़ा थोड़ा डालना है, ताकि ज़्यादा गैस होने से भी कंप्रेसर बंद हो जाता है। -16 डिग्री टेम्परेचर, -0.6। बहुत बेहतरीन कूलिंग। तो 2.5 घंटे के बाद कूलिंग हो चुका है। तो आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक यू एंड गॉड ब्लेस यू।